आज मध्यरात्रि समय आमर बरगढ़ को एक इनफॉरमेशन आसिला जे किछि आपनकर इलीगाली कफ सिरप भुवनेश्वर बरगढ़ टाउन भीतर को पशिबार किछि विश्वस्त सूत्र खबर आसिला। एहि सकाशे आमर गोटे टीम आमर गठन करी आमर टीम बरगढ़ एवं बरपाली रास्तार एकाम्बर छकरे विभिन्न प्रकार गाड़ी को चेकिंग करा जाउतला। चेकिंग करबा टाइम रे आमर विश्वस्त सूत्र खबर जो आस्तिला जो गाड़ी को चेकिंग करिवारु एक पिकअप भ्यान को आम अटक रखिलु। अटक रखिबारु अटक रखी तो विभिन्न प्रकार तार लोड होता जिन बाबद पचार किसी सठिक उत्तर दे पारे ना। तेणु आम ताकू चेक कर जना पड़ा जे ता भितर 18 बैगर कफ सिरप थिला। आ से 18 बैग कफ सिरप प्रत्येक बैग 300 बोतल लेखाई थिला। आ 18 बैग कफ सिरप टोटाल है आपंकर 5400 बोतल कफ सिरप आम ताकू बरामद कलु। आउ से पिकअप गाड़ी जे ड्राइवर थिला ताकू आम अरेस्ट करूँ। पिकअप गाड़ी को जबत करूँ। पिकअप गाड़ी सहित जी एस्कॉर्ट रे जने थिले मोटरसाइकिल रे से मोटरसाइकिल गोटे सीज होती। मोटरसाइकिल सहित मोटरसाइकिल ड्राइवर को आम ताकू माने ताकू आम अरेस्ट करूँ। आई बाबद आम बर्तमान 2 जन आकुज को आम बर्तमान डिटेल पचरा उचरा चली। से 2 जन आकुज जड़े है आप जमीदार बाग बोली जार एज हो 39 वर्ष एवं घर है नुआपड़ा से बरगढ़ एवं 2 नंबर आकुज है आशीष अग्रवाल जार बयस है 29 वर्ष एवं से एकाम्बर छक बरगढ़। ये 2 जन को अटक रखी बर्तमान आम पचरा उचरा चली। आमर जबत होता कफ सिरप बर्तमान मार्केट मूल्य है 16,20,000 टका हम बर्तमान मार्केट मूल्य। आम जहाँ सोर्स को खबर पाई जे सब जिन आपणकर कटक भुवनेश्वर रु आसी बरगढ़ टाउन देखिए तरा एवं विभिन्न प्रकार आमर जो अच्छी तरा विशीपड़ा कि अन्य टाउन पेरिफेरी एरिया डिस्ट्रीब्यूट हवार आम पाखे खबर थिला। हाँ अरेस्ट जो पर्सन डिटेन पर अरेस्ट करा ही गलानी ऑलरेडी जो 2 जन पर्सन कहली समुदाय 2 जन बर्तमान अच्छा बर्तमान इन्वेस्टर चली तार मोबाइल 2टा सीज मोबाइल भी ट्राकिंग चली। गोटे 2टा टीम आमर बर्तमान जो सोर्स आम खबर पाऊँ जोटा कि मुझे कि से जगह बर्तमान रेड चली माने एस्कॉर्ट कफ सिरप जहाँकि आमर से कफ सिरप कोडिन फॉस्फेट कंटेन रोचे। आ जो कोडिन फॉस्फेट एक्चुअली बर्तमान एटा ऑल इंडिया लेवल रे गोटे बैन प्रोडक्ट जहाँकि एनडीपीएस एक्ट रे एटा गोटे बर्तमान केस रुजु होइकरी तार बर्तमान तदन चलछि। बर्तमान इन्वेस्टिगेशन ऊपर चली। बर्तमान गाड़ी आम तो टोटाल गाड़ी डिटेल मागिला पर गाड़ी बर्तमान ओनर भी इनवॉल्व होवार पॉसिबिलिटी निहाती अच्छी। 2टा गाड़ी ओनर को आम ट्राक अच्छु मोबाइल सीज कर जो मोबाइल को ट्राकिंग बढ़ाऊँ जहाँ सहित कथा कि कौटू आसूसी तार डिस्टेंस पॉइंट आम तदंत करुँ। जो जगह आसूसी कटक आम कटक भुवनेश्वर ऑलरेडी खबर दे सारे जो संदिग्ध जिन सिरप तो टोटाल बर्तमान बेनियम माने इलीगल प्रोडक्शन होची कारण सिरपटा प्रकृत में तार किसी अथेंटिकेट किसी ना। जो अथेंटिकेट था कागजपत्र किसी था टोटाल अथेंटिकेट ना इलीगली आकार टोटाल एटा मिसुड माने इलीगल आकार एटा ड्रग्स आकार यूज होची। तेबे एभली किसी गुरुत्वपूर्ण खबर देखा चाहती आम चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करो।